खाने में स्वाद बढ़ाने के लिए हम सभी जायफल का प्रयोग करते हैं। क्या आप जानते हैं कि यह विभिन्न औषधियों से भरा होता है जो आपके बच्चे को तमाम तरह की बीमारियों से फायदा पहुंचा सकता है। जी हाँ, छोटे बच्चे अक्सर पेट दर्द या मौसमी बीमारी से परेशान रहते हैं। ऐसे में आप जायफल की सही मात्रा देकर अपने शिशु को इन तकलीफ़ों से छुटकारा दिला सकती हैं। हालांकि इसे उनके आहार में शामिल करने से पहले कम से कम 6 महीने तक का इंतज़ार करिए। आइए जानते हैं छोटे बच्चों के लिए जायफल कैसे फ़ायदेमंद। अक्सर बच्चों के पेट में गैस बनती है जिसकी वजह से वो चिड़चिड़े हो जाते हैं। ऐसे में उनकी डाइट में जायफल शामिल करके इस समस्या से छुटकारा दिलाया जा सकता है। उन्हें जायफल देने से पेट में ऐंठन या दर्द से तुरंत आराम मिलेगा। बच्चों के लिए जायफल का उपयोग लंबे समय से किया जा रहा है। बेबी की दूध की बोतल में थोड़ा सा जायफल मिला देने से वह शांत होकर सो जाता है। इससे उनके पेट में कोई भी तकलीफ नहीं होती है। शिशु का पाचन तंत्र ठीक से डेवलप न होने के कारण उन्हें अपच की समस्या हो सकती है। ऐसे में आपने उन्हें ठोस आहार देने से उनके पेट में दर्द या गैस या दस्त भी हो सकते हैं। दस्त के समय शिशु को जायफल देना कारगर साबित हो सकता है। यह चमत्कारी मसाला शरीर को गर्माहट प्रदान करता है जिससे उनकी सर्दी और खांसी कुछ समय में ठीक हो जाती है। बच्चे की ठंड के लिए जायफल देना सबसे प्रभावी घरेलू उपाय में से एक है। अपने बच्चे के आहार में जायफल को शामिल करने के लिए इसे 1 चम्मच पानी या दूध के साथ पीस लें। आप पेस्ट इस तरह से भी तैयार कर सकते हैं। एक पत्थर पे या सिलबट्टे पे आप थोड़ा सा जायफल घिस के इसका इस तरह से पेस्ट आप तैयार कर सकते हैं। इसके बाद इस पेस्ट को अपने बच्चे के दूध, दलिया, अनाज आदि में मिलाकर दे दें। जायफल खिलाते वक्त आपको बहुत सावधानी बरतनी चाहिए। जब तक बच्चा 6 महीने का नहीं हो जाता है तब तक आपको अपने बच्चे को जायफल या कोई अन्य मसाला नहीं देना चाहिए। हालांकि अपने बच्चे के डॉक्टर के सलाह के बाद ही उसे जायफल देना आप शुरू कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए।